कहाँ जा रहे हैं हम मोना? लातूर जा रहे हैं अभी। क्या मजे कर रहे हैं लोग, शेक रहे हैं। वही जाना देखो पड़ते वहाँ। खूबसूरत रोड दिख रहा है ना। Place at the right time, 'cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky when you took my hand, said let's leave now. Don't wanna be shy, I will let my guard down. पूरे 1 वीक के बाद बाइक स्टार्ट कर रहे हैं अभी। और ये राइड होने वाली लंबी। कहाँ जा रहे हैं हम मोना? लातूर जा रहे हैं अभी हम। एंड ये पहली राइड है लातूर को। जब से बाइक लिया है ना मैंने, एक बार भी लातूर नहीं गया मैं। तुलजापुर गया था। अब चलते हैं। मोबाइल कितना है सर? बस लातूर यहाँ से 300 किलोमीटर है पूरा। कैसा? वहाँ पे ठंड तो है ना मोना? ठंड लग रही है ना? हाँ। हमें ना थोड़ा जल्दी निकलना चाहिए था, क्योंकि जाना बहुत दूर है, 300 किलोमीटर। अगर देखा जाए तो किलोमीटर्स में उतना लंबा नहीं दिखता है लातूर, बट आधा रास्ता मतलब प्रॉपर हाईवे नहीं है, तो वहाँ पे हम ज़्यादा बाइक भगा नहीं सकते हैं। तो ना वहाँ पे देखो, वहाँ पे कैसा ऑरेंज दिख रहा है ना। अभी सनराइज़ होगा ये टाइम पे। वैसे हमें पूना के बाहर होना चाहिए था तो बेटर रहते, बट ठीक है। नींद ली पूरी। वाह, कुछ ज़्यादा ही है आज। मज़े कर रहे हैं लोग, शेक रहे हैं। ठंड ही है इतनी भाई, फिर भी ना ये 2 वीक में थोड़ा सा कम हो गया ठंड। वैसा जो ठंडी थी भाई, महाबलेश्वर लग रहा था पूना। और मोना राइड से पहले ही डर गई। तो बिल्ली ने रास्ता काटा ना, इसकी वजह से उसको अभी जब तक घर नहीं पहुँचेंगे ना तब तक उसकी हालत ख़राब ही रहने वाली है। इतना लेट पहली बार निकले हम लातूर। इससे पहले भी बाइक राइड किया है लातूर को, और इतना लेट पहली बार निकले, फर्स्ट टाइम। और सिग्नल लगना भी स्टार्ट हो जाएगा अभी। Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah, it can be hard when you grow up. People fill you with doubt, you start thinking about what you're gonna do now. But आधा 1 घंटा लेट क्या हुआ, अभी ट्रैफिक लगना शुरू हो जाएगा। अभी ना पूना से निकलते निकलते हालत ख़राब हो जाएगी अभी। हम पहुंच गए हड़पसर।
हडपसर पोहोचलो आपण. असलं बघितलं होतं ना ह्यामध्ये. ते असलं ना. हो हे भंगार असते. चांगलं नाही ते. हां नाही चांगलं तिकडे. नाही. I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did now. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard. घ्यायचं नसतं ते, फक्त पळते मागं. ते कसावर चालू गाडीवर कसावर. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? खूबसूरत रोड दिख रहा है ना मोना. एकदम ऑरेंज ऑरेंज. क्या बात है. मज़ा ही आ जाएगा ऐसे रोड पर बाइक चला के. और पूरे एक हफ्ते बाद निकाला बाइक मैंने बाहर. पूरे हफ्ते में ना बाइक निकालने का टाइम ही नहीं मिला. काम ही इतना था. और जाएंगे तो कहाँ जाएंगे. मिनी लॉकडाउन लग गया है. इधर के पूरे जो भी विजिट करने वाले प्लेसेस हैं ना पुणे के आसपास के, सब क्लोज है, ऑलमोस्ट क्लोज है. अभी वाला मौसम तो ठंडा है भाई, बहुत ठंडा है. I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. When you took my hand, said let's leave now. इससे पहले लातूर का ट्रिप कभी नहीं किया, ये बाइक भी नहीं किया. दिस इज़ द फर्स्ट टाइम मैं KTM लेके जा रहा हूँ. लास्ट टाइम इससे पहले जो राइड किया था इसी रोड पे, वो तुलजापुर के लिए किया था, लातूर के लिए नहीं किया था. तो सोलापुर होकर तुलजापुर गया था. ये बारी वहाँ ऐसा नहीं करना है. टेम्बुर्नी से लेफ्ट मार के अंदर जाके फिर वो बारसी और फिर लातूर, ये रूट है अभी का. तो लगभग उतना ही किलोमीटर जितना तुलजापुर का था. डिफरेंस सिर्फ एक ही है कि तुलजापुर के लिए बहुत अर्ली मॉर्निंग निकले थे, और इससे पहले इससे 1 घंटा पहले तो निकले ही थे. एक बार थोड़ा सा डिले किया हम जान, क्योंकि ठंड कुछ ज़्यादा ही थी. अभी भी इतना फॉग है ना आगे, बहुत ज़्यादा फॉग है. बट मज़ा आ रहा है देखने में, रोड देखने में. और इधर से सनराइज़ हो रहा है, आगे फॉग है हल्का सा. ठंड तो है भाई, काफ़ी है. तो कुल मिला के मज़ा आ रहा है बाइक चलाने में. ये रास्ते पर इतने फार्म है और इतने नर्सरी है ना, बहुत ज़्यादा नर्सरी का एरिया माना जाता है ये एरिया पर. जैसे ही हड़प से छोड़ोगे ना, और भी कंचन से आगे जाके तो पूरा एरिया नर्सरी के लिए फेमस है. महाबलेश्वर और अलीबाग जाने के लिए जो रास्ते हैं ना, वैसा लग रहा है ये रास्ता पूरा. तो मॉर्निंग ऊपर से ठंड वाली मॉर्निंग. यहाँ लोग एकदम आराम से जा रहे हैं. वही हाईवे है, गली का रोड नहीं है. हाईवे पे गाड़ियाँ 100 के आगे होती है स्पीड उनकी, और ये रोड क्रॉस कर रहे हैं. वो ठीक है, देख भी नहीं रही इधर उधर कि कितनी स्पीड से गाड़ी आ रही है, या फिर फटाक से निकल जाए वहाँ से. नहीं, आराम से चलना है. अब सनलाइट पूरा फेस पे आ रहा है.
अब अभी तो मज़ा लग रहा है, पर आधे घंटे बाद ना हालत ख़राब हो जाएगी इसी से, क्योंकि अभी तो जो सनलाइट है ना सॉफ्ट है ज़रा, अभी शुरू हो जाएगा। I was at the wrong place at the right time, 'cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky, when you took my hand, said let's leave now. Don't wanna be shy, I will let my guard down. Don't wanna be shy. नहीं भाई, और ये मौसम अभी थोड़ी देर में चेंज हो जाएगा, क्योंकि अभी ना अभी जैसे ही सूरज और थोड़ा ऊपर आएगा ना तो फिर मौसम पूरा चेंज हो जाएगा, क्लाइमेट चेंज, मौसम चेंज, और बाइक चलाने का मूड भी चेंज हो जाएगा। फिर ऐसा लगेगा कि यार 10 किलोमीटर भी नहीं खींच पा रहे हैं, ऐसा लगेगा। ये तो अच्छा हुआ हम ज़्यादा मॉर्निंग में नहीं निकले अंधेरे में, क्योंकि इसका मज़ा नहीं लेती है बात। ये पहली बार ही देखा है मैंने इतना सही मौसम पुणे के बाहर, क्योंकि इससे पहले हम वैसे ही बहुत अर्ली मॉर्निंग निकलते थे, लाइक 4 बजे या वो टाइप। मोना मजा येईल का? पहिला टोल लगा